हेलो गाइज, स्वागत है आपका श्री श्याम मोबाइल में। हमने 3 दिन पहले एक लकी कॉन्टेस्ट निकाला था जिसके आज हम विनर अनाउंस करने जा रहे हैं। तो हमारा आज का पहला विनर है विक्रम जयपाल 007। ये हमारे पहले लकी विजेता है। और दूसरा है भरत टावरी 15, ये हमारे दूसरे विजेता है। और तीसरा है मुकेश राणा 7773, ये हमारे तीसरे विजेता है। तो आप श्री श्याम मोबाइल पे आइए और अपना गिफ्ट लेके जाइए। थैंक यू।